अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शहबाज और आज हम बात करेंगे कि ऐसी कौन सी गलतियां हैं जिससे लोगों का एक्स्ट्रा कॉस्ट लग सकती है घर बनाते वक्त। अगर आप अपना घर बना रहे हैं या बनाने का प्लान बना रहे हैं तो आपने क्या करना है, आपने मेरे जो मैं आपको टिप्स बता रहा हूँ आपने इन टिप्स के ऊपर फॉलो करना है, जिससे आपके पैसे बच सकेंगे, आपकी एक्स्ट्रा कॉस्ट आपको नहीं लगेगी। तो आज हम बात करेंगे कि घर बनाते वक्त जो हमसे गलतियां होती हैं, हमने उन गलतियों को कैसे सोल्व करना है ताकि हमारी पेमेंट जो है वो ज़ाया ना हो, हमारी जो पेमेंट है वो बच सके, हमारी कॉस्ट बच जाए। तो आज हम बात करेंगे इस तरीके से। और सबसे पहले हम बात करते हैं प्लान की। देखिए, अक्सर लोग क्या करते हैं, घर से मतलब घर बनाते वक्त अपने घर का प्लान नहीं बनाते, कंस्ट्रक्शन शुरू करवा देते हैं, काम शुरू करवा देते हैं, फिर बाद में क्या होता है, बाद में काम रुक जाता है, पेमेंट का मसला हो जाता है। तो आपने क्या करना है, काम स्टार्ट करने से पहले अपने घर का एक प्लान बनवाना है, एक नक्शा बनवाना है ताकि आपको आइडिया हो जाए। और उसके साथ ही आपने एक कंस्ट्रक्शन का बजट प्लान बनवाना है कि इसका बजट कितना आएगा, ताकि आपको इस चीज़ का आइडिया हो जाए कि मैं जो ये घर बनवा रहा हूँ इसके ऊपर कितनी कॉस्ट आएगी। तो अगर आप ऐसा करेंगे कि प्लान नहीं बनवाएंगे, बजट नहीं, तो आपकी मतलब कि आपको पता नहीं चलेगा कि पैसा कहाँ लगाना है, पैसा कहाँ नहीं लगाना। तो इसलिए आपका पैसा बहुत वेस्ट होगा। तो आपने सबसे क्या करनी है, कोशिश के प्लान बनवाना है, उसके बाद आपने बजट प्लान बनवाना है। बजट प्लान बनाने के बाद आपने किस चीज़ को फॉलो करना है, दूसरे नंबर पे आता है मटेरियल का यूज़ करना। अक्सर लोग क्या करते हैं, सस्ता मटेरियल जो होता है ना उसको मतलब कि यूज़ करके ना अपनी बिल्डिंग में लगा देते हैं। फिर क्या होता है, बाद में फिर बिल्डिंग खराब फट जाती है, जिससे फिर दोबारा आपको उसको डिमोलिश करना पड़ता है, दोबारा पैसा लगाना पड़ता है। आपकी वो एक्स्ट्रा जो पेमेंट लगेगी उसको बचाने के लिए आपने क्या करना है, सबसे पहले आपने जो मटेरियल लेना है वो एक नंबर ए प्लस मटेरियल लगाएं, ताकि फिर आपको बाद में कोई एक्स्ट्रा कॉस्ट ना पड़े। तो ये देखें, आपकी जो पेमेंट है वो सेफ हो रही है ताकि फ्यूचर में आपको कोई मसला ना हो। उसके बाद बात आती है कि किसी एक ऐसे मिस्त्री को, ऐसे ठेकेदार को जिसको इस चीज़ का इल्म ना हो, आपने उसको ये अपना प्रोजेक्ट हैंड ओवर कर दिया है, तो वो क्या करेगा, आपका मटेरियल ज़ाया करेगा, आपका टाइम वेस्ट होगा, आपकी एक्स्ट्रा कॉस्ट लगेगी। आपने क्या करना है, किसी एक तजर्बेकार ठेकेदार को या तजर्बेकार मिस्त्री को आपने अपना प्रोजेक्ट हैंड ओवर करना है, ताकि आपका जो घर है वो मजबूत बने, बाद में कोई मसला ना हो। और इसके बाद आपने क्या करना है, अगर आपके पास इन्वेस्टमेंट है तो आपने क्या करना है, अपना जो मटेरियल है वो सारा इकट्ठा ले लें। इससे फ़ायदा ये होता है कि आपको जो मटेरियल है वो आपको थोड़ा सस्ता पड़ जाएगा, उसके ऊपर आपको थोड़ा डिस्काउंट मिल जाता है। तो इकट्ठा मटेरियल ये ले लें। उसके बाद अगर मटेरियल इकट्ठा नहीं ले सकते, इसके बाद आपको नुकसान ये होगा कि आप अगर थोड़ा थोड़ा मटेरियल लेंगे, आपको पता है कि मार्केट का जो रेट है वो ऊपर नीचे होता रहता है, तो इसलिए फिर आपको मटेरियल ये महंगा पड़ सकता है, आपकी कॉस्ट बढ़ जाएगी, आपके मुफ्त के पैसे लग जाएंगे। इससे बचने के लिए आपने, अगर आपके पास इन्वेस्टमेंट है तो आपने मटेरियल सारा इकट्ठा ले लेना है ताकि आपको कोई मसला ना हो। और उसके बाद बात आती है निगरानी की। अगर आपके पास टाइम है, दिन में सुबह किसी एक टाइम, आपने क्या करना है, एक अपना टाइम बना लेना है ताकि आप जाके मिस्त्री के साथ किसी उसको समझाना है कोई प्लान के मुताबिक। कहीं ऐसा ना हो कि वो अपना हम अपनी मर्ज़ी से करें और आपकी जो बिल्डिंग है उसमें थोड़ा सा फिर क्रैक होना शुरू हो जाए। तो इसलिए आपने क्या करना है कि रोज़ाना एक टाइम बना लेना है, आपने उसको जाके समझाना है अकॉर्डिंग टू प्लान, भाई ऐसा है जी, ने ठेकेदार के साथ अपना बैठना है, हर चीज़ उसके साथ उसको समझाते रहें। तो इससे आपकी जो एक्स्ट्रा जो पेमेंट लगेगी या एक्स्ट्रा मटेरियल ज़ाया करेंगे वो लोग, उनसे आपकी बचत हो जाएगी और उससे आपका मटेरियल भी बिल्कुल सेफ रहेगा। नॉर्मली जो उस हिसाब चलता है, जिसकी जो रेशो चलती है मटेरियल की, वो चलती रहेगी। बाकी इसके बाद मैं आपको बताता हूँ एलिवेशन के बारे में। अक्सर लोग क्या करते हैं, एलिवेशन बनवा लेते हैं हैवी वाला, स्पेनिश डिज़ाइन बनवा लेते हैं, क्लासिक मॉडर्न बना लेते हैं। तो ये डिज़ाइन बनवा लेते हैं, उसके बाद फिर बाद में कॉस्ट नहीं आती, पैसा बढ़ जाता है, मुफ्त में मतलब एक्स्ट्रा पैसा लग जाता है। आपने क्या करना है, अगर आपके पास ज़्यादा एक्स्ट्रा पैसे नहीं है तो आपने पहले एलिवेशन बना लेना है, कोई सादा सा अमली डिज़ाइन का कोई आपने एक एलिवेशन बना लेना है ताकि आपका घर सिंपल सा सादा सा बन जाए। आपने इन चीज़ों को मद्देनज़र रखना है ताकि आपकी कोई कॉस्ट भी कहीं ज़ाया ना हो। इन सारे टिप्स को आपने फॉलो करना है जो मैंने आपको बताई हैं, ताकि आपकी पेमेंट है जो एक्स्ट्रा लगेगी वो सेफ हो जाए। दोस्तों, आज की ये थी वीडियो हमारी कि एक्स्ट्रा पैसा कहाँ लगता है, कैसे लगता है। हमें इन चीज़ों का इल्म नहीं होता तो हम ऐसे मतलब काम स्टार्ट कर देते हैं। तो इन काम स्टार्ट करने से पहले जो चीज़ें मैंने आपको बताई है, जो टिप्स मैंने आपको बताई है, इन चीज़ों को फॉलो कर लें ताकि आपका जो एक्स्ट्रा कॉस्ट लगेगी आप उन चीज़ों से बच सकें। और अगर आप चाहते हैं कि मेरी ऐसी इन्फॉर्मेशन वीडियो कंस्ट्रक्शन के बारे में, कंस्ट्रक्शन की फील्ड के जो बारे में है वो आपको मिलती रहे, तो आप ऐसा करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो आप तक पहुँच सके। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।